डियर स्टूडेंट्स, इससे पिछले वीडियो में हम बात कर चुके हैं न्यूक्लियोटाइड्स के बारे में और किस प्रकार से न्यूक्लियोटाइड्स के मॉलिक्यूल विद द हेल्प ऑफ फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स लीड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स। इस वीडियो में हम बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए के बारे में। इसमें हम ये जानेंगे कि किस प्रकार से पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स अरेंज्ड होती हैं डीएनए मॉलिक्यूल बनाने के लिए। वॉटसन एंड क्रिक ने जो डीएनए डबल हेलिक्स का मॉडल दिया था, हम उसकी विशेषताएं जानेंगे और साथ ही साथ जो नाइट्रोजन बेसिस प्रेजेंट होते हैं डीएनए मॉलिक्यूल के अंदर, उनकी कुछ खासियतों के बारे में जानेंगे जो कि एडविन चारागाफ ने प्रपोज किए थे एंड विच आर नोन एज चारागाफ रूल्स। सो लेट अस स्टार्ट with the structure of DNA. First of all, we'll be talking about the way how the polynucleotide chains are organized to form a DNA molecule. So, यहां पर हम polynucleotide chains बनाएंगे। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जो pentose sugar present होता है DNA के अंदर, that pentose sugar is deoxyribose and the numbering will be 1 prime, 2 prime, 3 prime, 4 prime and obviously 5 prime. This is 5 prime position over here. Phosphate molecule is present and second deoxyribose molecule will be present over here. This is again phosphate and third deoxyribose molecule will be present over here or similarly yahan par next molecules will be present which will be forming the backbone of the polynucleotide chain. On the inner side here will be have present the nitrogen bases. Suppose your nitrogen base yahan par present hai, that is adenine. Yahan par nitrogen base present hai, suppose that is guanine. Here it is thiamine and so. Yahan par yadi hum dekhen, so the lowermost end, there are the 3 dash or 3 prime end of this polynucleotide chain is free and on this side it is the 5 prime end of the polynucleotide chain which is free. So the direction which generally we talk about is from 3 prime to 5 prime end. Similarly, when we talk about the second polynucleotide chain present, which is obviously anti-parallel to this first chain, and here we'll talk, this is the it will be like this, and if we have thiamine over here, the nitrogen base here will be adenine and the numbering will be like 1 prime, 2 prime, 3 prime, 4 prime and obviously here we have phosphate at 5 prime position. And similarly, the next molecule will be present over here. And it will have this nitrogen base. Or nitrogen base, jaisa ki hum yahan par dekh pa rahe hain, if there is guanine, so nitrogen base present here will be cytosine. And similarly,
फॉस्फेट मॉलिक्यूल विल बी प्रेजेंट ओवर हेयर एंड द नाइट्रोजन बेस मॉलिक्यूल विल बी प्रेजेंट एट दिस एंड एंड इफ इट इज एडेनिन नाइट्रोजन बेस प्रेजेंट हेयर विल बी थायमिन. सो here the 3 prime end of this polynucleotide chain is free on this side and this side it is obviously the 5 prime end. So this chain will have orientation. Agar hum niche se upar kiski orientation ki baat kare to it will be 5 prime to 3 prime which is obviously opposite to orientation of this chain. So this is how the 2 polynucleotide chain in case of DNA molecules are arranged and these two chains are attached with each other with the help of hydrogen bonds. Obviously between the adenine thymine there is two hydrogen bonds and between guanine and cytosine there are present three hydrogen bond and between thymine and adenine there are present two hydrogen bonds. So this is in a simple manner the two polynucleotide chains are organized to form the molecule of DNA. Now, when we talk about the double helix model of Watson-Crick, it is present that these two polynucleotide chains are coiled around a common axis in a right-handed fashion. So, यहाँ पर हम सीखेंगे कि वॉटसन एंड क्रिक का जो मॉडल है डबल हेलिक्स का उसको हम किस तरह से बनाएं और उसके क्या क्या विशेषताएं होती हैं. तो चलिए आप भी मेरे साथ बनाएं. दिस इज द वन पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन. This one polynucleotide chain and the second polynucleotide chain will be present like the second polynucleotide chain present over here. These are the two polynucleotide chains which is just arranged along a common central axis जो कि एक central axis के चारों तरफ ये दोनों जो polynucleotide chain है एक central axis के चारों तरफ एक helical manner में organized होती हैं. This is the right-handed helix. When we talk about the nitrogen bases, these nitrogen bases are present like the steps of the round staircase. And this backbone will form the rails or railing of the staircase. So here, this is the
डीऑक्सीराइबोस फॉस्फेट प्लस फॉस्फेट बैकबोन, दीज आर द नाइट्रोजन बेसिस ऑफ द टू चेन्स जो कि यहां पर इन स्टेप्स के तौर पर प्रेजेंट है. व्हेन वी टॉक अबाउट द टोटल विड्थ ऑफ दिस डबल हेलिक्स डीएनए मॉलिक्यूल इट इज 2.0 नैनोमीटर. दिस वन इज कॉल्ड माइनर ग्रूव एंड दिस वन इज कॉल्ड मेजर ग्रूव. मेजर ग्रूव एंड व्हेन वी टॉक अबाउट द डिस्टेंस बिटवीन द टू कंसेक्यूटिव नाइट्रोजन बेस पेयर, दिस डिस्टेंस इज 0.34 नैनोमीटर एंड वन कंप्लीट टर्न. ऑब्वियसली ये एक कंप्लीट टर्न है यहां से लेकर यहां तक, जो एक कंप्लीट टर्न होगा टू दिस पॉइंट. इसकी जो टोटल डिस्टेंस है दैट विल बी 3.4 नैनोमीटर एंड इन वन कंप्लीट टर्न देर विल बी प्रेजेंट 10 बेस पेयर. और हम स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं उस मॉडल की जो वॉटसन एंड क्रिक ने मॉडल दिया था एंड दैट मॉडल वॉज अबाउट बी डीएनए. एज बेसिकली देर आर फाइव टाइप्स ऑफ डीएनएज दैट इज ए बी सी डी एंड जेड डीएनए. उसमें बहुत थोड़ा थोड़ा अंतर होता है जिस अंतर को हम अगले वीडियो में जानेंगे. तो यहां पर कुछ खास बातें हैं इस वॉटसन एंड क्रिक मॉडल के बारे में. सबसे पहली बात, दिस इज अ राइट हैंडेड हेलिक्स. दूसरी बात, द टोटल विड्थ ऑफ दिस हेलिक्स इज 2.0 नैनोमीटर. थर्ड थिंग, द डिस्टेंस बिटवीन द टू कंसेक्यूटिव बेस पेयर्स इज, जो दो बेस पेयर्स होंगे एक के बाद दूसरा, उन बेस पेयर्स की जो डिस्टेंस होगी दैट विल बी 0.34 नैनोमीटर एंड इन वन टर्न देर आर प्रेजेंट 10 बेस पेयर्स एंड द टोटल डिस्टेंस इज 3.4 नैनोमीटर. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए एज वॉज गिवन बाय वॉटसन एंड क्रिक इन द ईयर 1953 बेस्ड अपॉन द एक्सरे क्रिस्टलोग्राफिक स्टडीज. एंड फॉर दिस डबल हेलिक्स मॉडल दे इवन रिसीव्ड द नोबेल प्राइज. नेक्स्ट वी विल टॉकिंग अबाउट सम स्पेसिफिक फीचर्स ऑफ दिस नाइट्रोजन बेसिस दैट वॉज गिवन बाय एडविन चारागाव एंड दे आर नोन एज द चारागाव रूल्स. साथियों, जैसा कि हमें पता है नाइट्रोजन बेसिस को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, दे आर प्यूरिन्स एंड पिरिमिडिन्स. तो चारागाव रूल्स के अकॉर्डिंगली द अमाउंट ऑफ एडेनिन, द फर्स्ट रूल इज अमाउंट ऑफ एडेनिन इज इक्वल टू अमाउंट ऑफ थायमिन एंड द अमाउंट ऑफ गुआनिन इज ऑलवेज इक्वल टू अमाउंट ऑफ साइटोसिन. द सेकेंड रूल इज, दिस इज फर्स्ट रूल, सेकेंड रूल इज दैट इज द टोटल अमाउंट ऑफ एडेनिन प्लस गुआनिन इज इक्वल टू द टोटल अमाउंट ऑफ थायामिन प्लस साइटोसिन. एंड द थर्ड थिंग विच द एडविन चारागाव स्टेटेड दैट वॉज द रेशियो ऑफ एडेनिन एंड थायामिन टू गुआनिन एंड साइटोसिन इज कॉन्स्टेंट फॉर अ स्पीशीज एंड दिस रेशियो ऑब्वियसली वेरीज फ्रॉम स्पीशीज टू स्पीशीज. दिस रेशियो इज कॉन्स्टेंट फॉर एनी स्पीशीज एंड दिस रेशियो इज डिफरेंट फॉर डिफरेंट स्पीशीज
एंड व्हेन वी टॉक अबाउट द ह्यूमन बीइंग्स, इन केस ऑफ ह्यूमन बीइंग्स दिस रेशियो इज 1.52. आई शुड राइट इट ओवर हियर, 1.52 इज द रेशियो. सो स्टूडेंट्स, दिस वॉज ऑल अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए, इन विच वी स्टडीड दैट हाउ द पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स आर अरेंज, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ 3' एंड 5' एंड इन केस ऑफ डीएनए मॉलिक्यूल्स, एंड हाउ दीज टू पॉलीन्यूक्लियोटाइड एंटी पैरेलल चेन्स आर अरेंज इन अ डबल हेलिक्स मॉडल ऑफ वॉटसन एंड क्रिक. इन द नेक्स्ट वीडियो विल बी टॉकिंग अबाउट एनदर न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल दैट इज आरएनए. Till then, take care.